सर्दियों का मौसम आ गया है और ये बढ़ती सर्दी अपने साथ लेकर के आती है जुकाम, खांसी, गले में खराश, कफ और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स। तो चलिए जानते हैं ऐसा क्या उपाय करें कि हम इससे सुरक्षित रह सकें। नमस्कार, मैं डॉक्टर योगिता शर्मा आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। जुकाम खांसी एक बहुत कॉमन समस्या है सर्दियों में होने वाली, बच्चों से लेकर के बड़ों से बूढ़ों तक सब में, क्योंकि ये बदलता मौसम है और टेम्परेचर चेंज की वजह से बॉडी में भी चेंजेस आते हैं और कहीं ना कोई वायरल इन्फेक्शन हमें पकड़ लेता है और हम जुकाम, खांसी, कफ से ग्रसित हो जाते हैं। तो देखिए, एक बहुत नॉर्मल उपाय है जो सभी लोग जानते हैं और करते हैं, वो है अदरक की चाय, क्योंकि वो इम्यूनिटी को बढ़ाती है। तो कोशिश करें सर्दियों में, ज़रूरी नहीं है कि जब जुकाम या खांसी लगा है या आपके गले में कफ जमा है तभी आप अदरक वाली चाय पिएं। दिन में एक बार किसी भी समय अदरक वाली चाय शहद डाल के ज़रूर पिएं, ताकि आप किसी भी तरीके से नज़ला या जुकाम की चपेट में नहीं आए। फिर भी अगर आप इसकी चपेट में आ गए हैं और इमीडिएट रिलीफ चाहते हैं तो अपनाइए ये तरीका। अलसी जो होती है उसे आप पानी में उबालेंगे, जब इसके बीज आप देखेंगे कि वो मोटे हो जाएंगे थोड़े, तो उसके बाद उसे आप छान लेंगे, उसके अंदर आप डालेंगे एक नींबू और उसके अंदर मिलाएंगे शहद और उसे चाय की तरह सिप सिप करके पी जाएंगे। आपको बहुत बहुत जल्दी इससे रिलीफ मिल जाएगा। बहुत मैजिकल रामबाण दवा है ये जुकाम, गले में खराश से बचाव के लिए। अपनाइए ये तरीका और देखिए कैसे आपको छुटकारा मिलता है जुकाम खांसी से। और ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबा दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा, ताकि जब मैं जल्दी से मिलूं अगली रामबाण रेमेडी के साथ तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए। तब तक टेक केयर, बाय बाय।